Assalamu alaikum. I'm Dr. Sehrish and I'm a cardiology resident currently working in internal medicine. Today I'm covering my colleague in ICU and I learned a little bit about vents, so I thought I will share it with you guys. So normally internal medicine के resident के तौर पे या as residents of other specialities हमें पेशेंट्स को वेंट्स पे डालना पड़ता है. सो इट इज़ वेरी बेसिक फॉर अस टू नो अबाउट दीज थिंग्स. आई एम नॉट गोना डिस्कस ईच एंड एवरीथिंग, बट आई एम गोना डिस्कस व्हाट वी नॉर्मली यूज़ in our settings. So most of the time whenever we put a patient on vent, हम यूज़ कर रहे होते हैं सिम वी मोड. दिस इज़ सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन. और सिम वी मोड जो है ये एक वॉल्यूम कंट्रोल मोड है जिसमें हम वॉल्यूम कंट्रोल कर रहे हैं बट वी आर नॉट कंट्रोलिंग द प्रेशर. एक सेट अमाउंट ऑफ वॉल्यूम आप पेशेंट को दे रहे हैं. लाइक इसमें हमने टाइडल वॉल्यूम की सेटिंग्स अपनी सेट करनी होती हैं. दैट इज़ 6 to 8 milliliters per kilogram body weight, and the weight that is being used here is actually the ideal body weight of the patient. Then आपने respiratory rate सेट करना होता है. दैट इज़ 6 to 12 breaths per minute या FiA2, दैट इज़ फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन इन इंस्पायर्ड एयर, जो कि जो नॉर्मल एयर होती है उसकी 21% होती है. तो आप वेंट पे इसको 35 to 100% तक सेट कर सकते हैं. जो नॉर्मली हम नेज़ल कैनुलाज यूज़ कर रहे होते हैं इन वार्ड्स, उसकी जो FiA2 है FiO2 है दैट इज़ 40%, एंड फेस मास्क की 60% एंड NRM की अराउंड 100%. फिर यू हैव टू सेट द पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर दैट शुड बी लेस देन 35. द पीप दैट इज़ पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, ये 5 से 20 सेंटीमीटर ऑफ वाटर तक आप रखते हैं. जैसे जैसे आप पीप बढ़ाते जाते हैं आपका जो प्री लोड है वो कम होना शुरू हो जाता है. सिर्फ अ पेशेंट इज़ इन शोक तो आपको पीप बहुत ज़्यादा नहीं रखनी चाहिए. और अगर एक पेशेंट जो है वो पल्मोनरी एडिमा में है, हार्ट फेलियर में है, तो उसमें अब अगर आप पीप ज़्यादा रखते हैं तो दैट इज़ बेनिफिशियल फॉर दैट पेशेंट. सो पीप कब नहीं बढ़ानी? व्हेन द पेशेंट इज़ इन शॉक. और कब बढ़ानी है? व्हेन द पेशेंट इज़ हैविंग अ गुड BP बट इज़ इन पल्मोनरी एडिमा और इज़ इन शॉक और इज़ इन कार्डियोजेनिक शॉक, जिसमें आपका BP तो मेंटेन रह रहा है लेकिन चेस्ट जो है ये फुल ऑफ क्रेप्ट्स है, उसमें पल्मोनरी एडिमा डेवलप हुआ हुआ है. देन आपका प्लेटियो प्रेशर शुड बी लेस देन 30 सेंटीमीटर्स ऑफ वाटर. अच्छा, अब आप टाइडल वॉल्यूम को अगर अपनी फ्रिक्वेंसी या रेस्पिरेटरी रेट से मल्टीप्लाई करो तो ये बन जाता है योर मिनट वेंटिलेशन. दैट शुड बी 5 to 10 liters per minute. ओके, ये है हमारी सिम वी मोड की सेटिंग्स जो कि हमने सेट करनी होती हैं. अब एक पेशेंट को आपने सिम वी मोड पे डाला, लेकिन अब पेशेंट की कंडीशन जो है वो बेहतर होना शुरू हो गई है. द इनिशियल इंडिकेशन फॉर विच यू पुट द पेशेंट ऑन वेंट दैट इज़ गेटिंग बेटर. ABGs आर नॉर्मल एंड एवरीथिंग सीम्स ओके. देन अब हम पेशेंट को इमीडिएटली सिम वी से आप पेशेंट को जो है वो वेंट से हटा नहीं सकते. यू हैव टू फॉलो प्रॉपर वीनिंग प्रोटोकॉल, जो कि नॉर्मली इस सेटिंग में हम सिम वी मोड से पेशेंट को शिफ्ट कर देते हैं टू प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन. इसमें पेशेंट ट्रिगर्स द ब्रेथ एंड वेंटिलेटर सपोर्ट्स दैट. अच्छा, सिम वी मोड में क्या हो रहा था कि वेंटिलेटर आपको मैंडेटरी सेट ऑफ ब्रेथ्स दे रहा है. लेट्स से आपने 12 ब्रेथ्स पर मिनट जो है वो सेट की हैं, तो वेंटिलेटर ने आपको 12 ब्रेथ्स देनी ही देनी है. और इस दौरान अगर पेशेंट कोई और भी ब्रेथ खुद से इनिशिएट कर रहा है तो वेंटिलेटर पेशेंट को वो ब्रेथ लेने देगा, लेकिन उसमें जो टाइडल वॉल्यूम होगा वो वही होगा जिससे पेशेंट ब्रीथ करेगा. जो टाइडल वॉल्यूम आपने सेट किया हुआ है उस ब्रेथ का वो नहीं होगा. लेकिन जो सिम वी मोड ने आपको 12 ब्रेथ्स देने हैं जो आपने सेट किए हैं उनका टाइडल वॉल्यूम वही होगा जो कि आपने सेट किया हुआ है, लेकिन पेशेंट के अपने ब्रेथ का जो टाइडल वॉल्यूम होगा वो पेशेंट की अपनी एफर्ट का टाइडल वॉल्यूम होगा. ओके, अब आप पेशेंट को स्विच कर देते हैं टू प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन. पेशेंट विल ट्रिगर द ब्रेथ एंड वेंटिलेटर विल जस्ट सपोर्ट इट. ओके, नॉर्मली अब यहाँ पे ये जो सेटिंग्स हैं ये मैंने जो लिखी हैं ये मैंने गूगल किया था, तो इसमें जो ड्राइविंग प्रेशर है वो 5 to 10 8 तक रखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे मैंने नर्सेज को देखा है कि वो इसको 10 तक रख रही होती हैं. पीप जो है वो 5 to 8 है और FiO2 जो है वो 40% और लेस. ओके, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन से अब आप पेशेंट को CPAP पे शिफ्ट करते हैं और आप प्रेशर सपोर्ट को चेंज करते रहते हैं, ऑल्टरनेट करते रहते हैं विद CPAP. लाइक यहाँ पे कुछ कंसल्टेंट जो हैं वो कहते हैं कि प्रेशर सपोर्ट की 1 hour की ट्रायल दें, देन CPAP की 1 hour की आप पेशेंट को ट्रायल दें और इसको ऑल्टरनेट करते रहें. या ये होता है कि अगर पेशेंट इसको टॉलरेट बहुत अच्छे तरीके से कर ले तो आप CPAP वर्सेस हाइड्रोट्रैक या हाइड्रोटेक ये एक टर्म है यहाँ पे यूज़ करें. आई डोंट नो इफ इट्स वैलिड और नॉट बट दे आर यूजिंग हियर अ लॉट. इसमें ये होता है कि आप 1 hourly पेशेंट को CPAP पे रखते हैं, देन यू गो ऑन टवर्ड्स हाइड्रोट्रैक. इसमें क्या होता है कि यू डोंट रिमूव द ETT ट्यूब. ETT ट्यूब लगी हुई है पेशेंट को ट्रिक्योस्टमी के ज़रिए या आपने उसको जो है वो मुंह के ज़रिए ही डाला हुआ है.
अब इसमें आपने ये करना है कि जो ऑक्सीजन है फ्रॉम ऑक्सीजन पोर्ट, उस आपने ऑक्सीजन को डायरेक्टली अटैच करना है विद द ईटीटी थ्रू द टी पीस, या जो ह्यूमिडिफायर है एचएमबी फ़िल्टर उसके थ्रू, राइट। वेंट की ट्यूबिंग आपने हटा देनी है और ऑक्सीजन पेशेंट के साथ अटैच कर देनी है। इस दौरान आपने अपने एपनिया अलार्म सेट करने होते हैं प्रॉपर्ली, और पेशेंट की सैचुरेशन को थ्रू आउट मोनीटर करते रहना होता है। तो दैट इज़ हाउ यू वीन ऑफ अ पेशेंट फ्रॉम वेंट।